ओंकार सतनाम कर्ता पुरुष निर्भो निर्वैर काल मुहूर्त अजूनी सैभं गुरु प्रसाद हे प्राणनाथ गोविंदे कृपा निधान जगत गुरु हे संसार ताप हरणे करुणा में सब दुख हरो हे शरण जोग दयाले दीनानाथ माया करो शरीर स्वस्ते क्षीण समय सिमरंत नानक राम दमोदर माधवे। सन्मानयोग गुरु रूप सत्संग जीओ सिनेमर फतेह प्रवान करने वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। दो तरह ही किसी वस्तु नू किसी हस्ती नू वेखना होंदा है, उसका स्वरूप उसका सुभाव। एक ते अग दा स्वरूप ऐसी वेख लिया, एक उसका सुभाव है तपिश। वो तपिश नहीं दिखाई देंदी, महसूस होंदी है। सोच तपिश महसूस ते होंदी है, पर कोई ये आखे दिखाओ तो देखण लई ते बलदी हुई अग है, महसूस करण लई है तपिश। देखण लई ते बर्फ है उसका स्वरूप है, महसूस करण लई है उसकी ठंड। ठंड देखण लई नहीं है, महसूस करण लई है। देखण लई है फुल का स्वरूप, महसूस करण लई है उसकी सुगंध। तो एक ते है देखना, एक है उसनु महसूस करना, उसनु समझना, उस दे स्वभाव नु उस दी फितरत नु। ए नियम जिथे संसार दी हर चीज ते लागू होंदा है, उसका स्वरूप ते उसका स्वभाव। एक पशु दा स्वरूप है, शेर नु वेख ले, पर एक मासूम बच्चे नु उस दे स्वभाव दा कुछ भी पता नहीं है। पर एक जवान नु एक बुजुर्ग नु शेर दे स्वभाव दा पता है, अपने आप नु उस तो बचा के रखेगा। एक बच्चा अगर सप नु वेखे तो स्वरूप दा ते उस नु ज्ञान है, सप दिखाई दे रहे, स्वभाव दा कुछ भी नहीं पता। हो सकदा अपनी उंगल सप दे मुंह दे च देवे, जैसे गुरु नानक देव जी महाराज दी बाणी, चंचल मत बारिक बपरे की सर्प अगन कर मेले। बच्चा है बड़ा चंचल है, अग दे छत पांदा है, इस सप दे मुंह दे छत पांदा है, क्योंकि स्वरूप दा ते पता है, अग स्वभाव दा नहीं पता कि जला देगी। स्वरूप दा ते इसनु पता है सर्प है सप है, पर उसके स्वभाव दा पता नहीं है। जगत विच असी जो कुछ भी देखते हैं, हर वस्तु अपने दो रूप रखती है, सूक्ष्म अस्थूल। अस्थूल रूप दे चाहे उसका स्वरूप, सूक्ष्म रूप दे चाहे उसका स्वभाव। इस तरह ही मनुख ले लो, एक ते मनुख की शकल सूरत, एक है फिर उसकी सीरत उसका स्वभाव। विद्वान धार्मिक ऐसा कहते ने कि स्वरूप की समझ नालों स्वभाव की समझ महान है, बड़ी उत्तम है, लाभकारी है। स्वरूप का बोध भी हो गया तो कोई बहुत वड्डी गल नहीं, वड्डी गल है स्वभाव नु समझना।
ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਇਸ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਔਰ ਵੇਖ ਕੇ ਉਸਦੀ ਸਮਝ ਹਾਸਲ ਕਰਨੀ ਬਸ ਇਸੇ ਨੂੰ ਵਿਗਿਆਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸੇ ਨੂੰ ਸਾਇੰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਇਸ ਅਸਥੂਲ ਜਗਤ ਦੇ ਜੋ ਸੂਖਸ਼ਮ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਰਮਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵਿਆਪਕ ਹੈ ਸਭ ਕੇ ਮਦ ਸਭੋਂ ਤੇ ਬਾਹਰ ਉਸ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਤੇ ਉਸਦਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਮੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੇ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਪਠਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਉਸਦਾ ਸੁਭਾਅ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਫਿਤਰਤ ਕੀ ਹੈ ਵਾਸਤਵਿਕ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸੀਰਤ ਕੀ ਹੈ ਸਰੂਪ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਵੇਖ ਲਿਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੈ ਉਹ ਜਿਤਨਾ ਪਦਾਰਥ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਨਾ ਵੇਖ ਸਕੀਏ ਔਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਗਹਿਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੈ ਤੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਗਹਿਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਲੰਬਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਖੁਰਦਬੀਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਦੂਰਬੀਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜੋ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀਆਂ ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਦੂਰਬੀਨ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਵਾਂਗੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਇਹ ਅੱਖ ਖੁਰਦਬੀਨ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਵਾਂਗੇ ਇਹ ਇੱਕ ਵਿਗਿਆਨ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਾਂਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਗਿਆਨ ਸਫਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਸਫਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਧਰਮ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰ ਆਪਣੀ ਗਹਿਰਾਈ ਵਿੱਚ ਜਾ ਤੇ ਗਹਿਰਾ ਤਲ ਹੈ ਆਤਮਾ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੈ ਕਹੋ ਕਬੀਰ ਏ ਰਾਮ ਕੀ ਅੰਸ਼ ਜਿਤਨੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾ ਜਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਭ ਸੂਰਜ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੈ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਸੇ ਤੋਂ ਹੈ ਜਿਤਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜੋਤ ਹੈ ਸਭ ਮੈਂ ਜੋਤ ਜੋਤ ਹੈ ਸੋਏ ਤਿਸਕੇ ਚਾਨਣ ਸਭ ਮੈਂ ਚਾਨਣ ਹੋਵੇ ਉਸਦਾ ਹੀ ਚਾਨਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਸੇ ਦਾ ਹੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਉਸਨੂੰ ਪੂਰਨ ਰੂਪ ਦੇ ਸਮਝਣ ਦਾ ਇਹੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਤਰਮੁਖੀ ਹੋਣਾ ਕਈ ਜਨਮਾਂ ਤੋਂ ਮਨੁੱਖ ਬਾਹਰ ਹੀ ਜੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸਦਾ ਧਿਆਨ ਬਾਹਰ ਇਸਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਤਰੀਵ ਦਾ ਕੁਛ ਵੀ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਕੋਈ ਮਨੀਸ਼ ਮਨੋਵਿਗਿਆਨਕ ਫਰਾਇਡ ਜੈਸੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਐਲਾਨੀਆਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕਾਮ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਾਮ ਰਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਤੇ ਹੰਕਾਰ ਹੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਸਨੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮਨ ਦੇ ਵੀ ਇਹ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਨ ਜੋਤ ਸਰੂਪ ਹੈ ਆਤਮਾ ਹੈ ਪਰਮ ਆਨੰਦ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸਿਵਾਏ ਲੋਭ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਿਵਾਏ ਕ੍ਰੋਧ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਿਵਾਏ ਮੋਹ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੈਂ ਉਸਦੇ ਵਿਚਾਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਉਹ ਐਲਾਨੀਆ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੰਤ ਗਲਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੁਲੇਕਿਆਂ ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਪਰਮ ਚੇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਾਮ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸੇ ਦੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਨੇ ਕੋਈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਫੋਕਾ ਹੰਕਾਰ ਹੈ ਇਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਲੋਭ ਹੈ ਅੰਦਰ ਕ੍ਰੋਧ ਹੈ ਇਹੀ ਗੋਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅੰਦਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋਈ ਕਿ ਇਹ ਪੁਰਸ਼ ਅੰਤਰਮੁਖੀ ਹੈ ਪਰ ਅੰਤਰਮੁਖੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸਾਗਰ ਦੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀਆਂ ਡੁਬਕੀ ਲਾਈਏ ਸਿਪੀਆਂ ਸੰਖ ਹੱਥੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੋ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਸ ਸਿਪੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਸੰਖ ਹੀ ਨੇ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਕੌਣ ਦੱਸੇ ਜ਼ਰਾ ਹੋਰ ਗਹਿਰੇ ਚ ਜਾ ਮੋਤੀ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੂੰ ਗਹਿਰਾਈ ਦੇ ਚ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਸੁੱਚੇ ਮੋਤੀ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ
कि दर्शन ते इसे दे ही आउणगे, जो थोड़ा बहुत नाम जपेगा ते अंतरमुखी होवेगा, पहले पहले तो इन्हां दे ही दर्शन ने। इस वास्ते बहुती दुनिया घबराई भी है, कई लोग छोड़ भी देंदे ने, कहिंदे ने अगे पिछे चंगे भले हुंदे आ, मंत्र जपण लगदे आ, अंतरमुखी हुंदे आ, इसे दे ही दर्शन हुंदे ने, होर ते कुछ नहीं। निराशा घेर दी है भी ते अंदर कुछ भी नहीं, पर यह सब कुछ उपर उपर है। जैसे सागर दे उपर उपर ही लहरां ने, हलचल है, गर्जन है, थले गहराई दे ते शांति है। तो गहरे तल दे जाना पएगा। अज दा जिहड़ा मनीष है मनोविज्ञानिक, वह ते कहिंदा इस तरह की कोई आत्मा साढ़े देखण दे च नहीं आई, पर जिस ढंग नाल उसने अंदर प्रवेश किया है वो ढंग को बहुत गहराई का नहीं है। गहरे तल विच प्रवेश करन लई है परमात्मा की याद, उसके नाम का रटन, और जैसे जैसे मनुख गहरा उतरदा है सच्चाई प्रगट आती है। और इस तरह के मनुख कह देंदे ने सानू परमात्मा के सुभाव का पता चल गया, उदी फितरत का पता चल गया। और कहिंदे ने संबंध किथे जुड़दे ने, दोस्ती किथे गूढ़ी आती है, जिथे स्वभाव मेल खा जाए। मैं धन गुरु अंगद देव जी महाराज की पंक्ति फिर थोड़े सामने रखते हैं, नाल इयाने दोस्ती कदे ना आवे रास। क्यों? इयाने का अपना सुभाव है, पर बुजुर्ग का अपना सुभाव है। संबंध जुड़ सकता है मोह का, गूढ़ी दोस्ती नहीं हो सकती, कतई नहीं हो सकती। दोस्ती गहरी कित्थे होंदी है? जब दोहां दे स्वभाव एक हो जाण। इसे नूं कहिआ है एक जोत दोए मूर्ति, धन पिर कहिए सोए। पति पत्नी ओही ने, दो दोस्त ओही ने, जिथे स्वभाव मेल खा गया है, नीते नहीं। नीते सारी जिंदगी रहिंदे होइआं भी दूरी बनी रहेगी। ठीक है कट्ठे रहे ने, और महाराज ते कहिंदे धन पिर ए ना आखियन बैन, इकट्ठे होए रहे, इकट्ठे सारी जिंदगी इकट्ठे रहे, एक घर दे च रहे, इकट्ठी बतीत कीती जिंदगी, बच्चे होए उन्हां दी इकट्ठी पालना भी कीती, परवरिश भी कीती, फिर भी साहिब कहिंदे ने दूरी बनी रही, स्वभाव मेल नहीं खादा, स्वभाव एक नहीं होया। समझौता ते कीता रहना है, कठे रहना है, समझौता, फिर भी एकमिकता नहीं हो सकी। सारी जिंदगी कई गुरुद्वारे आज आंदे रहिंदे ने, मजाले गुरु नाल एकमिकता होई होवे, साधना करदे रहिंदे ने। प्रथम है गुरुद्वारे विच आके परमात्मा दे स्वभाव नू समझना, गुरु द्वारे होए सोजी पाए सी, सूझ की लेनी है, समझ की लेनी है, सिर्फ उसका स्वभाव समझना है और कुछ भी नहीं। स्वरूप समझना है तो फिर साइंस दियां किताबां पढ़न की लोड़ है, चंद्रमा की है, सूरज की है, धरती की है, सागर की है, ते सितारियां तो अगे की है, और कितना जहान है। ये तो बथेरियां कुछ विज्ञान दियां किताबां मौजूद ने, ते विज्ञान धार्मिक ग्रंथां दे च भी है, वह भी दसते हैं इस जगत की बणतर बारे, जगत की लीला बारे। लेकिन इतना कोई समझ भी जाए, ज्ञानी भी हो जाए, साइंटिस्ट भी हो जाए, कुछ भी नहीं आता। बेचैनी उस कोल आती है, और दुनिया के अद्धे साइंटिस्ट, दार्शनिक, फिलोसफर, चिंतक पागल होके मरे ने, आखिरी उम्र ते बेचैन हो गए, परेशान हो गए, अपनी खोज ते भी पछताए। कारण इस सारी सूझ समझ जिंदगी नू बदलदी नहीं, ते मनुख नू परमात्मा दे नेड़े नहीं ले जांदी। नेड़ता किस तरह आउंदी है? सुभाव दी प्रथम समझ आवे परमात्मा दी, ते फिर जो परमात्मा दा सुभाव है ओही साडा बने। हर जन ऐसा चाहिए जैसा हर ही होए,
फैसला कर देता है। जैसा हरि है ऐसा ही हरि दा भगत चाहिदा है। इस तो थल्ले नहीं, इस तो थल्ले मिलना नहीं होवेगा। इस वास्ते कुछ गहरे मनुख ते इस तरह भी कहते ने, तू परमात्मा दा सुभाव अपनाने दी कोशिश कर, परमात्मा दी खोज ना कर, लब ना। अगर सुभाव तू उस तरह दा बना ले तो परमात्मा तेरी खोज करेगा, पर जे तेरे कोल परमात्मा वाला सुभाव नहीं तो तू जिंदगी भर खोज करता रहेगा, पता नहीं कितने जन्म खोजेगा, लभदा रहे और लभदा ही रहेगा। अगर तेरे कोल परमात्मा वर्गा स्वभाव है फिर परमात्मा तलाश करेगा। भगत कबीर कहते ने, कबीर मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पाछे लागो हर फिरे कहत कबीर कबीर। हुण मैं रब दे पिछे नहीं हां, रब मेरे पिछे। हुण मैं परमात्मा दी तलाश नहीं करदा, हुण परमात्मा मेरी तलाश करता है। अब तो जाए चढ़े सिंघासन, मिले हैं सारंग पानी, राम कबीरा एक भय है कोई न सके पछानी। एक किस तरह हो गए, स्वभाव दे तल ते एक हो गए। गुर कृपा जाए नरको कीनी, ते ए जुगत पछानी, नानक लीन भयो गोविंद स्यों, ज्यों पानी संग पानी। पत्थर दिच पत्थर लीन नहीं हो सकता, ठोस है। पानी दिच पानी लीन हो सकता है, रोशनी दिच रोशनी लीन हो सकती। इत्थे जितना चानना है और चानना कीता जा सकता है, दुगुणा कीता जा सकता है, तिगुणा कीता जा सकता है। रोशनी दिच रोशनी समा सकती है, पानी दिच पानी मेल खा जाएगा, पत्थर दिच पत्थर मेल नहीं खांदा। यह जी कह ली, पत्थर ते पानी दा भी मिलाप नहीं है, एकमिक नहीं आउणगे, कतई नहीं आउणगे। इस वास्ते ये तरल प्रमाण देता है गुरु तेग बहादुर साहब जी महाराज ने, नानक लीन भयो गोविंद स्यों, ज्यों पानी संग पानी। मैं जिस दिन फ्राइड नो पढ़ रहा सी ते लवज बड़े मैनु चुभे, भारत दे सारे संत गलत कहंदे ने, अंदर कोई नाम है, जोत है, राम है। कहिंदा नहीं, सिवाय काम तो मेरे पल्ले होर कुछ भी नहीं पिया। कोई निरंकार नहीं है, सिवाय अहंकार तो होर कुछ भी नहीं है। कोई आनंद नहीं है, कोई खेड़ा नहीं है, कोई खुशी नहीं है, सिवाय तपश पछतावे ते क्रोध तो इलावा होर कुछ भी नहीं है। क्योंकि क्रोध ते पछतावा इकट्ठा ही रहिंदा है, क्रोध करना फिर पछताना, फिर क्रोध करना फिर पछताना, फिर क्रोध करना फिर पछताना। कहिंदा यही कुछ है, इस तो अलावा होर कुछ भी नहीं। हंकार वस होके कर्म करना फिर पछताना, फिर अहंकार वस होके कर्म करना फिर पछताना, वासना वस होके कर्म करना फिर पछताना, वासना वस होके कर्म करना फिर पछताना। फ्राइड कहिंदा ये पछतावे ते पछतावे जरा कमजोर होए ते फिर किरत, इसे ची जिंदगी लंघदी और यही मनुख नु पागल कर देंदे ने। कर्म भी कीता फिर पछताए, कर्म भी कीता फिर पछताए, जो जो कर्म कियो लालच लग, तैं तैं आप बंधायो। तू ते रोज रोज बनीजदा जा रहे हैं, पातशाह दी बाणी, जो जो कर्म कियो लालच लग, तू ते जितने कर्म कीते सब लालच बस। इसनु इस तरह ले लो, जद मनुख दा लोभ ते मनुख दी कामना बाजार दे च नहीं पूरी होंदी, संसार दे च नहीं पूरी होंदी, ओही कामनावा मनुख मंदिर मस्जिद गुरुद्वारियां च लेके आंदा है। गुस्ताखी माफ, संसार दे च नहीं पूरियां कर सकिया, असफल हो गया। बाजार दिच नहीं पूरियां हो सकिया, कामयाबी नहीं मिली, नहीं मिली सफलता इसनु संसार दिच। जो चांदा सी नहीं होया, जो कामनावां सन नहीं पूरियां हुई। तो
इहदे कोल इक आखरी सहारा रह गया रब दा परमात्मा दा। तो चलो बाजार विच ते कामना नहीं पूरी होई, चलिए गुरुद्वारे मंदिर मस्जिद। मैं अर्ज करा किधरे कोई कद मनुख किसी मंदिर किसी मस्जिद विच किसी दरगाह विच किसी हज ते किसी तीरथ ते कामना तो रहत होके जांदा होवे, वरना मनुख नूं लोभ भी लै जांदा है। लोभ बाजार विच लै जांदा है, लोभ भी गुरुद्वारे लैंदा है। कामनावां ही जो है मनुख नूं गुरुद्वारे लैंदियां ने। हां दुनिया च नास्तिक भी होए ने, बड़े बड़े प्रबल। और आप दी ज्ञात लई अर्ज करां, पता है धार्मिक ज्ञानी की कहंदे ने, मनुख अपनी वासनावां दी पूर्ति लई परमात्मा नूं मनदा है, और मनुख अपनी वासनावां दी पूर्ति लई परमात्मा नूं इनकार करदा है। तुसी आखोगे ते बहेली है, ते बुजारत हो, किस तरह समझिए। मनुख अपनी कामनावां नूं पूरा करन लई परमात्मा नूं मनदा है, मनुख अपनी कामनावां दी पूर्णता दे लई परमात्मा नूं इनकार करदा है। ताकतवर मनुख शक्तिशाली मनुख अपनी कामनावां दी पूर्ति लई परमात्मा नूं इनकार कर देगा। अगर परमात्मा नूं सामने रखे तो वह अपनियां कामनावां पूरियां नहीं कर सकता। 2 करोड़ बंदियां नूं मारिया है हिटलर ने, अगर रब नूं सामने रखदा तो मार सकदा सी। अपने तिन्ने ही भरा अपनी अखां दे सामने कतल कीते ने औरंगजेब ने, प्यो नूं जेल विच पाया है, भैण दियां गुत्तां पकड़ के केस पकड़ के ध्रुव के उसनूं जेल विच सुटिया है। अगर खुदा नूं सामने रखदा ते कर सकदा सी, इते नहीं हो सकदा सी। 2 करोड़ बंदियां नूं मार के चाइना विच क्रांति आई, 2 करोड़ बंदियां नूं मार के रशिया विच क्रांति लैंदी गई सी। ए हुणे 84 विच 5000 सिखां दीआं लाशां सड़कां ते बिठा दित्तियां, मासूम बच्चियां दे गलां च वी टायर जल दे। अगर परमात्मा नूं सामने रखिया जाए, हो सकदा है कोई कर सकता है? एक शक्तिशाली मनुख एक ताकतवर मनुख अपनी कामनावां दी पूर्ति लई जिस वक्त उसने करनी है परमात्मा नूं इनकार करता है, नहीं मनता। उन्हूं अगे रखिए उते प्रेम है, परमात्मा नूं अगे रखिए उते दया है, परमात्मा नूं अगे रखिए उते इंसाफ है, परमात्मा नूं अगे रखे उते समदृष्ट है, उते करण नहीं देगा। एक पासे ताकतवर मनुख कोई विरले ही होवे, जनक जैसा जो धार्मिक होवे या महाराजा रणजीत सिंह जैसा, वरना नहीं आउंदा, मुश्किल है। सता मनुख नूं भ्रष्ट करके रख देंदी है। महात्मा गांधी ने अपने अनुयायियों नूं चिट्टे कपड़े पवाए सन, चिट्टियां टोपियां, लोगों नूं लगदे सन जिवें आकाश तो उतर के देवते आए ने, देवते बिल्कुल देवते लगदे सन, लोकी खुश होंदे सन उन्हां नूं वेख के। पर ताकत हथ दे च आ गई जद कमजोर सन ते देवतियां दी तरह लगदे सन, बिल्कुल देवते, जद कमजोर सन देवते, पर ताकतवर हो गए तो चोर बन गए। जितना इन्होंने लुटिया कोई डाकू नहीं लुट सकता, और सब कुछ सामने आया है। जब कमजोर सन ते बिल्कुल देवते लगते सन, ताकतवर बिल्कुल दुराचारी ते भ्रष्ट हो गए, जालम हो गए। सियाणियां ने इस ढंग की खोज की थी। सरदार खुशवंत सिंह का एक लेख से कि 200 साल दे दौरे हकूमत देच अंग्रेजा ने इतनी गोली नहीं चलाई जितनी 40 साल देच गोली चल गई। 200 साल दे दौरे हकूमत देच अंग्रेजा ने इतने फांसी ते नहीं चाड़े, नहीं बंदे मारे जिड़े इन्होंने 40 साल च मार दिते। ताकत मनुख नूं भ्रष्ट कर देंदी है, सता मनुख नूं भ्रष्ट कर देंदी है। शायद इसे वास्ते भाई गुरदास ने
जनक नू सब तो वड्डा भगत कह देता है। क्यों? भगत वड्डा राजा जनक है, गुरमुख माया विच उदासी। ये वड्डा शब्द होर भगतां नाल नहीं जोड़िया भाई गुरदास ने। क्यों? इसने कोई भी जिहड़ी जिम्मेवारी है उस तो इनकार नहीं किया। राजनैतिक जिम्मेवारी निभाई, परिवारिक जिम्मेवारी निभाई, और इसे तरीके नाल ये सारियां जिम्मेवारियां निभांदे आया उसने धार्मिक जिम्मेवारी निभाई। नहीं तो अक्सर ऐसे हुए ने धार्मिक जिम्मेवारी निभाण की खातर लोगों ने कहा है असी राजपाट एक पासे, ये जिम्मेवारी नहीं चुकते। भरतरी इनकारी हो गए, गोपी चंद इनकारी हो गया, महात्मा बुद्ध इनकारी हो गए कि राजनैतिक जिम्मेवारी मैं नहीं चुकता, ये परिवारिक जिम्मेवारी भी मैं नहीं चुकता, ये तो बोझ है। महावीर भी कह लगे राजनैतिक जिम्मेवारी मैं नहीं चुकता, राजकुमार सी, राजे का लड़का सी, और मैं परिवारिक जिम्मेवारी भी नहीं चुकता, मैं तो इसे फंस जावांगा, मैं तो सिर्फ धार्मिक जिम्मेवारी चुकनी है। 84 सिद्ध ने हिंदुस्तान का कुछ इस्लामी इतिहास इन्हां नाल भरिया पे। बहुत सारे सूफिया ने भी कह दिता सी जिम्मेवारी नहीं चुकते, ना समाजिक ना राजनैतिक, असी तो सिर्फ मजहबी जिम्मेवारी चुकांगे धार्मिक। लेकिन जनक सारिया जिम्मेवारियां नू चुकदा है, वो परिवारिक जिम्मेवारी भी निभांदा है बड़े सोहने ढंग नाल, वो राजनैतिक जिम्मेवारी भी निभांदा है बड़े सोहने ढंग नाल, और धार्मिक जिम्मेवारी तो ऐसी निभाई भाई गुरदास जैसे आलम नू कहना पे बहुत वड्डा भगत है। सब कुछ होंदियां उदास, गुरुमुख माया विच उदासी, सब कुछ होंदे होया उदास, जबकि कुछ भी ना हो तो लोग उदास नहीं होंदे। आसा बनाई रखते हैं, कामना बनाई रखते हैं, चलो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कामनावां की पूर्ति होवेगी, कामनावां की पूर्ति होवेगी। सिख जगत विच बहुत सारे राजे महाराजे होए ने, लेकिन जयंती ते बरसी सिर्फ महाराजा रणजीत सिंह दी मनाई जांदी, होर किसे दी भी नहीं। बथेरे होए ने, महाराजा जींद होया, महाराजा कपूरथला होया, महाराजा पटियाला होया, नाभा होया, पता नहीं कितने महाराजे हुए ने, कोई थोड़े ने। लेकिन सिख जगत अपने धार्मिक अस्थानां विच गुरुद्वारियां च बरसी मनांदा है महाराजा रणजीत सिंह दी, जयंती मनांदा है महाराजा रणजीत सिंह दी। क्यों? महाराजा होण करके नहीं, इसने धार्मिक जिम्मेवारी निभाई महाराजा होंदे आया, इसने धार्मिक जिम्मेवारी निभाई परिवारिक होंदे आया, समाजिक होंदे आया, इन्हें परिवार ते आग्या नहीं, राजनीति छोड़ी नहीं, इस वास्ते महान है। घर विच धन वधदा गया, इसके हिरदे विच धर्म वधदा गया, बाहरों राजपाठ वधदा गया, अंदर धार्मिक रस वधदा गया, बाहरों ताकत वधदी गई, अंदरों निर्माणता वधदी गई। एक निक्का जिहा उदाहरण, हैदराबाद काफी लंबे समय तो मुस्लिम जागीर रही है नवाब दी, ते उन्हां दी स्टेट दे च कुछ गदर होण लगा, लोकी बगावत करन लगे, ते कुछ डकैत भी ऐसे सन आले दुआले रोज ही डाके मारने, ते ए हैदराबाद दे नवाब तो काबू नहीं हो रहा सी। उन्हें अपना अर्दली भेजिया महाराजा रणजीत सिंह को भी मेरी मदद करो, कुछ ऐसे डकैत ते चोर ते जालम मनुख रोज उपद्र कर रहे ने, ते साडे काबू तो परे हो गई ये गल, तुसी घट तो घट 500 बंदे सानू इस तरह दे जरूर दो जिस नाल मैं ये राजपाट चला सकां। आपदी ज्ञात लई अर्ज करा, महाराजा रणजीत सिंह ने 1000 भेजे जिन्हां नू अज असी दक्कनी सिंह कहिंदे आ, इह दक्कनी नहीं ने, पंजाब तो ही महाराजा रणजीत सिंह ने भेजे ने। हैदराबाद दे च, करनाटका दे च, महाराष्ट्र दे च जो लोग मौजूद ने, ये पंजाब चो ही गए सन।
जद स्टेट दी शांति हो गई और नवाब ने सुकून महसूस किया, उसने नजराने वजों एक बड़ी कीमती चाननी जो दरबारां विच अक्सर राजे महाराजियां दे सिर दे उत्ते बन्नी जांदी, जिहनूं चंदोआ कहिंदे ने, भेजी। एक दिन दीवाने खास देच कोई खास तकरीब सी, ये चाननी एहलकारां ने बन दित्ती तोशीखाने चो लिया के। जैसे महाराजा साहब आए तखत ते नहीं बैठे, दूरों ही खड़े रहे देखते ने चाननी नू। तो पुछिया एहलकारां नू, ये चाननी कित्थों आई, कद बनाई गई, चेते च नहीं रही, हजारां चाननियां तोशेखाने च पईयां होणियां ने। एहलकार कहण लगे, महाराजा साहब ये निजाम हैदराबाद ने आपनू नजराने वजों भेट कीती सी, तोशेखाने च पई सी, अज खास तकरीब सी, इस वास्ते असी ये चाननी बन दित्ती है। हुक्म कीता उतारो। तो जिन्हां एहलकारां ने तोशेखाने चो कढ के बन्नी सी, उन्हां नूं ते कंबड़ी छड़ गई भी कुछ गलत हो गया, कुछ भूल हो गई, उतारो। कुछ एहलकार उतारण दे लग गए ते कुछ एक ने बेनती की थी, महाराजा साहब क्या ये चाननी आप दे शान दे शाया नहीं है? असी ते कीमती जान के, खूबसूरत जान के, सब तो चंगी जान के, इस दे च नीलम हीरे पन्ने सब जड़त ने, और इस सारी दी सारी सोने दी तारा नाल बनी हुई है। ये ते असी कीमती जान के, खूबसूरत जान के बनी सी, क्या ये आप दी शान दे शाया नहीं है? महाराजा रणजीत सिंह कहिंदे ने, ये इतनी खूबसूरत है, ये इतनी कीमती है, ये मेरे सिर ते चंगी नहीं लगेगी, गुरु रामदास जी दे सीस ते चंगी लगेगी। भेज दित्ती दरबार साहब। दास ने कई दफा इस दे दर्शन कीते, बदकिस्मती 84 च ए भी जल गई, नहीं रही। और मैं कई दफा इस चाननी नूं देखिया, इसने खुशी नाल श्रद्धा नाल उसे वक्त चाननी दरबार साहब भेजी। घर विच कोई कीमती चीज देखदा है महाराजा, इनू गुरु चेते आ जांदा है। अपने राजपाठ नू देखदा है, इनू बाणी चेते आ जांदी है। अपनी शक्ति नू वेखदा है, इसनू ईश्वर चेते आंदा है। इस वास्ते राजे महाराजे बथेरे होए ने सिख जगत विच, कौन पुछदा किसे नू? महाराजा रणजीत सिंह दी गल है। राजे महाराजे बहुत होए ने, लेकिन जनक जैसा नहीं। भगत वड़ा राजा जनक है, गुरुमुख माया विच उदासी। तो कुछ ऐसे ने जो कहने असी धार्मिक जिम्मेवारी पूरी निभा नहीं सकांगे, इस वास्ते असी परिवारक जिम्मेवारी छोड़ दें, राजनैतिक जिम्मेवारी छोड़ दें। महात्मा बुद्ध ने छोड़ दी, महावीर ने छोड़ दी, गोपी चंद ने छोड़ दी, ये सारियां जिम्मेवारियां भरतरी ने छोड़ दितियां, हजारा ने छोड़ियां, नहीं निभा सकते। धार्मिक जिम्मेवारी निभांदे होया असी ये परिवारिक जिम्मेवारी नहीं निभा सकते, ये राजनैतिक जिम्मेवारी साथों नहीं निभनी। गुरमत ने सोना दर्श दिता है, तू परिवार दे च है, इस जिम्मेवारी नो इस तरह निभा। मात पिता सुत बंधप भाई, नानक होआ पार ब्रह्म सहाई। तू छोटा सी मासूम बच्चा सी ना, तो तेरे सहायक बने मां पिता। तू बच्चे ले उपदेश है, तू सब तो पहले ईश्वर नो अपने मां बाप विच देख, सब तो नेड़े ने, सब तो नेड़े ने। ते जिहड़े सब तो नेड़े ने उन्हां च नहीं दिखाई देंदा, ते बाकियां च की खाक दिखाई देगा, किस तरह दिखाई देगा?
मां बाप तेरे बुढ़े हो गए ने, तू जवान हो गए, हुण तू इस तरह सेवा कर जिवें उन्होंने तेरी सेवा की थी सी। मात पिता सुत बंदप भाई। मैं जद सुनदा खास करके यूरोप दे देशां ते इधर कि बुढ़े मां बाप नूं ते बच्चे मिलन भी नहीं आउंदे, संबंध ही नहीं रहे कोई। धार्मिक जिम्मेवारी ते निभानी नहीं सी, परिवारिक जिम्मेवारी भी नहीं निभाई। यह भी मैं अर्ज कर दिया। इन्हां सारे संबंधों का गुरबाणी जिक्र कर दी है। इन्हां संबंधों विच तू पहले परमात्मा दे भरा दे च, भैन दे च, पत्नी दे च, पति दे च, बच्चियां दे च, मां बाप दे च। पहले तो गल परिवार तो शुरू होवेगी। इस सब संबंध उसने बनाए ने। तियां पूत सब हर के किए, सबना को संबंध कर दिए। संबंध ने इना दे झलक देख, अगर बच्चियां दी सेवा करें तो इंज जान के परमात्मा जान के, मां बाप दी सेवा करें तो परमात्मा जान के। ये तो सब तो नेड़े ने। अजे भी गुरुद्वारा दूर है, तेरे घर तो दूर है। घर दे जिहड़े नेड़े ने, बहुत नेड़े ने, पहले तो इन्हां च देख। गुरु की शिक्षा दीक्षा तो यही है, निभा अपनी परिवारिक जिम्मेवारी। भाई साहब भाई गुरदास जी तो इत्थे कहिंदे ने, मां प्यो पर हर सुने वेद, भेद न जाने कथा कहानी। मां दा दिल तोड़ के ते पिता दी निरादरी करके अगर कोई कथा सुनन जाए तो रब दा भेद नहीं समझ सकेगा। भाई साहब भाई गुरदास जी नहीं समझ सकेगा। मां प्यो पर हर करे तीरथ, 68 तीरथ घूमण वाणी। प्यो दियां लोड़ां पूरियां नहीं कीतियां, बुढ़ा है। मां दा इसने दिल तोड़िया है, बिरद है विचारी, चला गया तीर्थां दे इशनान ते। भाई साहब कहिंदे ने घूमना फिरना हो गया, सैर सपाटा है, ये तीर्थ नहीं, दिखता ही नहीं, ये कोई तीर्थ नहीं। मां प्यो पर हर करे दान, बेईमान अज्ञान पराणी। न प्यो दियां लोड़ां पूरियां कीतियां, ना मां दियां लोड़ां पूरियां कीतियां, विचारियां बिरद। ते बड़ा दानी बनिया फिरदा धार्मिक मंदरां दे च। भाई साहब कहिंदे ने परले दर्जे दा बेईमान है, दानी नहीं है। बेईमान अज्ञान पराणी। भाई साहब भाई गुरदास जी भी तेनों किसने कह दिता कि बाहर परमात्मा है, घर दे च नहीं। सब तो नेड़े ते ने, पहले ना च देख, इथों देख, यात्रा इथों शुरू कर। यह सारी जिम्मेवारी बड़ी खुश असलूबी नाल जनक ने निभाई। परिवारिक जिम्मेवारी, राजनैतिक जिम्मेवारी। राजनैतिक जिम्मेवारी महात्मा गांधी दे चेले नहीं निभा सके, यह भी मैं अर्ज कर दिया। और शायद इस वास्ते भी नहीं निभा सके। सत्ता लई संघर्ष करते रहे महात्मा गांधी, ते जब देश आजाद होया ते सत्ता सौंप दित्ती चोरां दे हवाले, च खुद एक पासे हो गए। तो सत्ता संत कोल चाहीदी सी, महात्मा गांधी दा इहनूं महात्मा लोकी कहिंदे ने, ते सत्ता ते महात्मा दे हत्थे चाहीदी सी, संत दे हत्थे चाहीदी सी, सत्ता चोरां दे हत्थे चाही, डकैतां दे हत्थे चाही। जिहड़े कल तक देवते लगदे सन, डाकू दिसण लग पए। कल तक देवते दिसदे सन, जालम दिसण लग पए। कल तक फरिश्ते दिखाई देंदे सन, चोर दिखाई देण लग पए। सता दे मिलदिआं मनुख भ्रष्ट हो जांदा है। सारा वो रंग रूप बिगड़ गया जो लीपा पोती कीती हुई सी। ज्यों सता दी बारिश हुई, सब दुल गया, सब सराफिश दुल गई, सब ईमानदारी जो है तुल गई। जिम्मेवारी राजनैतिक नहीं निभा सके। कहिंदे ने कोई 1000 साल देश गुलाम रहा है,
इस देश का भाईचारा मुगल तोड़न दे सफल ना होए, अगवानी भी नहीं तोड़ सके, ईरानी भी नहीं तोड़ सके, अंग्रेज भी उस देश का भाईचारा तोड़न दे सफल ना होए, लेकिन इन्ह 40-50 साल इन्होंने सारा भाईचारा भी तोड़ के रख दिता है। खेरू खेरू हो गए इन सब, नाकाम, बिल्कुल नाकाम। खैर ये तो गल सामने आ गई, तो मेरी आदत भी है कदी कदी कह देना, भावें इस आदत करके मैं बहुत औखा भी है, पर आ गई गल जब मेरे कंठ तक वापस करनी जरा औखी हो जाती। खैर मुख्तसर जो है मैं अर्ज करा, भगत वडा राजा जनक है गुरमुख माया विच उदासी। कहिंदे ने मुस्लिम बादशाहां दे च इस तरह का बहादुर शाह होया है। ये गल वखरी है कि जनक दी तरह यह जानिया नहीं गया, उदा कारण जनक जवानी दे च ही ब्रह्मज्ञानी हो गया सी, ये बुढ़ेपे च होया है, बिरध अवस्था च। जवानी ते इसकी राजपाठ दियां रंगीनियां च लंघी, अंग्रेजां नाल संघर्ष होया और हार होई, बड़ी बुरी तरह हार होई। अंग्रेजां ने इसनूं पकड़ के रंगून दी जेल विच बंद कीता। उत्थे जद इसनूं पुछिया गया तेरी सहूलियत लई तैनूं की देईए, कहण लगा एक कुरान शरीफ दिओ, मुसल्ला दे दो, एक तस्बी दे दो, कूजा दे दो, बाकी कुछ नहीं देना है ते ना दो, कम से कम मैं नमाज पढ़ सका, मैनू वो समान दे दो। पंजे वक्त नमाज पढ़ता रहा, तस्बी फेरता रहा, अल्लाहू अल्लाहू दा जप करता रहा। इतना इबादत गुजार बंदा, लेकिन मुगलिया सल्तनत शुरू किस तो हुई सी, बाबर तो। मैं दोहां दी रूपरेखा थोड़े सामने रखा, एक नू सता ने भ्रष्ट कीता, एक नू सता ने भ्रष्ट नहीं कीता, एक नू धन ने बेईमान कीता, एक नू धन ने बेईमान नहीं कीता, एक नू राजपाठ ने अयाश बना दिता है, एक नू राजपाठ ने अयाश नहीं बनाया, एक नू बार दी प्रभता ने इतना कमजोर किया है कि फ्राइड ठीक कहता है कि मनुख के अंदर सवाए अहंकार तो होर कुछ नहीं मिलता, सवाए काम तो होर कुछ नहीं मिलता, सवाए को जो है क्रोध तो होर कुछ भी नहीं मिलता। पता है बाबर की कहता है, रोजो नो बहारो में व दिल रुबा खुशस्त, बाबर ब ऐश कोश के आलम दोबारा नेस्त। एक कहता है उदास होण दी निराश होण दी लोड़ नहीं है, दुनिया बड़ी रंगीन है, बड़ा रंग है, बड़ा रूप है, बड़ा रस है, उदास होण दी की लोड़ है। गुरुमुख माया विच उदासी, उदास है जनक, बिल्कुल उदास है संसार तो। तो ये कहिंदा उदास होण दी की लोड़ है, जद उदासी घेरे रस बदल लो, रूप बदल लो, रंग बदल लो, सब कुछ है जगत विच, कोई घट कम है। बाबर दी सोचनी, रोजो नो हर नवे दिन नवा रंग नवा रूप नवा रस, रोजो नो बहारो में व दिल रुबा खुशस्त, बाबर ब ऐश कोश के आलम दोबारा ने। ऐश कर, आनंद ले, उदास होण दी की लोड़ है, इन्नी रंगीन दुनिया ते उदास हो जाइए, इतना रस दुनिया दे ते उदास हो जाइए। बाबर दी सोचनी, तो मैं हुण बहादुर शाह दी सोचनी थोड़े सामने रखा। जमीन आसमान दा फर्क, यह भी शायर सी बहादुर शाह। एक कहिंदा लगता नहीं है दिल मेरा उजड़े दयार में, किसकी बनी है आल में ना पाए दार में। मेरा दिल नहीं लगता, कुछ भी नहीं है, जगत कुछ भी नहीं है, बच्चियां दे खिडौने तो ज्यादा कुछ भी नहीं है। उदास सिंघासन ते बैठा होया उदास, पता है तवारीखदान की लिख देने, जिन्होंने हिंदुस्तान दी तारीख लिखी है
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਦੀ ਹਾਰ ਦਾ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਕਾਰਨ ਸੀ ਕਿ ਰਾਜਪਾਟ ਤੋਂ ਉਦਾਸ ਸੀ, ਉਦਾਸ ਸੀ, ਵਰਨਾ ਇਤਨੀ ਜਲਦੀ ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਸੀ। ਔਰ ਜਿਸ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਸਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਇਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਕੀ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਇਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਇਹ ਉਦਾਸ ਸੀ। ਲਗਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ